अर्जुन जी, आपके लिए एक शायरी है, जरा गौर करके सुनिएगा। मैंने बड़े प्यार से बनाया है सिर्फ आपके लिए। ना चांद की चाहत ना तारों की फरमाइश है अर्जुन जी, ना चांद की चाहत ना तारों की फरमाइश है। अजी हर जन्म में तुम मिलो अर्जुन जी, हर जन्म में तुम मिलो, बस यही मेरी खुदा से एक ख्वाहिश है। अर्जुन जी, हर जन्म में तुम मिलो, बस यही मेरी खुदा से एक ख्वाहिश है।